और जो लोग ये कहते हैं कि पहले मुर्गी की पहले अंडा, तो पहले मुर्गा पहले मुर्गा। समझा गया कि ना? गांव में कोई बहस करे कि पहले मुर्गी की पहले अंडा, तो पहले बोलिए मुर्गा। अब वो 2 दिन सोचेगा, उसको छोड़ दीजिए। पहले ना मुर्गी ना मुर्गा, हुआ था म्यूटेशन। क्या हुआ? म्यूटेशन। कोई एक जीव है, उस जीव से एक नया जीव निकला। अब उसको संघर्ष करना पड़ा, जन्म तो ले लिया, संघर्ष करना पड़ा। किस चीज का? आपसी लड़ाई का, सजातीय लड़ाई का। उसमें बच गया वो। फिर वो बाहर की लड़ाई में कुत्ता ना खा जाए, शेर ना खा जाए, मगरमच्छ ना खा जाए, बाहरी लड़ाई में भी क्या हो गया? बच गया।